हेलो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द फातिमास किचन। आज मैं आप लोगों के साथ में इम्यून बूस्टिंग ड्रिंक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बूस्टिंग ड्रिंक तो ये है, लेकिन हम इसे काढ़ा कहना ज़्यादा पसंद करते हैं। अभी के हालात आप लोगों को पता ही है कि क्या चल रहा है, तो इसलिए मैंने सोची कि ये रेसिपी आप लोगों के साथ में मैं ज़रूर शेयर करूं। मैं इस ड्रिंक को बहुत ही टाइम से बनाते आ रही हूं। जब भी मेरे घर में किसी को भी फ्लू या सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो मैं यही काढ़ा बना के अपने घर के फैमिली मेम्बर्स को देती हूं। तो इसलिए मैंने सोची कि आप भी मेरी फैमिली मेम्बर्स हैं, तो आप लोगों के साथ भी मैं ये रेसिपी ज़रूर शेयर करूँ, क्योंकि ये टाइम है हमें अपना इम्यून सिस्टम बढ़ाने का। अगर हम छोटे मोटे फ्लू या कोल्ड एंड कफ से अपनी बॉडी को वीक कर लेंगे तो किसी भी चीज़ के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये काढ़े की रेसिपी आप लोग घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने घर के हर फैमिली मेम्बर को इसे ज़रूर दीजिए और आप भी ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि मैं क्या लेने वाली हूँ। यहाँ पे 1 लीटर आप देख रहे होंगे पानी ली हूँ मैंने, और यहाँ पे है अदरक का 1 इंच, एक टुकड़ा है अदरक का जिसे मैंने वॉश कर ली हूँ, छील के रखी हूँ। अदरक के फ़ायदे आप जानते हैं कि गले के लिए बहुत अच्छा होता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। हल्दी ले रही हूँ मैं 2 चुटकी भर के, एंटीसेप्टिक होती है हल्दी जो है। और ये चाय की पत्ती है जो मैं 2 चुटकी ले रही हूँ। चाय की पत्ती से ये होता है कि आपको किसी भी तरीके का पेन होता है तो वो पेन चला जाता है। और ये लौंग है। लौंग ये है कि आपके माउथ में अगर किसी भी तरीके का इन्फेक्शन है या पेन है, ये उसे दूर करेगा। और ये काली मिर्च है। काली मिर्च भी हमारी गले के लिए बहुत अच्छी होती है। और साथ में काला नमक ले रही हूँ मैं, ये डाइजेशन के लिए अच्छा रहेगा। और ये शहद है। शहद के बारे में हर कोई जानता है कि शहद कितना फ़ायदेमंद होता है हमारे लिए। और साथ में यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, तुलसी की पत्ती ले रही हूँ मैं। तुलसी की पत्ती के बारे में भी हर किसी को पता है कि तुलसी कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे लिए। और तुलसी का पौधा आप लोग अपने घर में ज़रूर प्लांट कीजिए। और सबसे मेन इंग्रेडिएंट जो है वो ये है, इसे हम गिलोई बोलते हैं। गिलोई जो है आपको किसी भी नर्सरी में आज के टाइम पे मिल जाएगी। तो गिलोई अगर आप अपने घर में प्लांट करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके पास में गिलोई नहीं है तो आप नर्सरी से जाके इसे परचेस कर सकते हैं। ये हर नर्सरी में आपको मिल जाएगी। इसकी जो लीव्स है मैं आपको दिखा देती हूँ कि आप इसे कैसे पहचानेंगे। आप यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। जब आप इसे परचेस करने जाएंगे तो आपको ये इज़िली मिल जाएगी। तो यहाँ देखिए इस तरीके की इसकी लीव्स होती है। ये इसका ग्रीन पोर्शन मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैं अभी जो इसकी सूखी हुई स्टेम है वो यूज़ करने वाली हूँ। इसे मैं अभी रख दूँगी। आप चाहे तो इसकी लीफ से भी पानी को उबाल सकते हैं, बट यहाँ पे मैं अभी सूखा हुआ जो गिलोई है वो यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितना गिलोई मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ 1 लीटर पानी के लिए। तो बिल्कुल छोटा सा एक पोर्शन मैं यहाँ पे कट कर दे रही हूँ। देखिए 1 इंच का जो पोर्शन है मैं कट कर रही हूँ यहाँ पे, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए मैंने इसे कट कर ली हूँ और अब मैं इसे क्रश कर लूँगी। क्रश करने के बाद में हम इसे पानी में उबालेंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस में पहले से एक पैन रख दी हूँ गर्म होने के लिए, और अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ पानी। जो 1 लीटर पानी मैंने आपको दिखाई हूँ, इतना पानी हमें लेना है। और यहाँ देखिए अब ये जो गिलोई है मैंने इसे क्रश कर ली हूँ। इस तरीके से 2 टुकड़े हो गए हैं ये, क्योंकि ये थोड़ी हार्ड रहती है। तो क्रश करने के बाद में अब मैं इसे उबाल आ जाने तक के लिए कुक करूँगी हाई फ्लेम में। तो देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। एक बार मैं मिक्स कर दूंगी और अभी इसे 2 से 3 मिनट तक के लिए मैं इसी तरीके से बॉईल करती रहूँगी तेज़ आंच में। तो देखिए 2 से 3 मिनट तक के लिए मैंने इसे कंटिन्यू अभी कुक करी हूँ। जितना भी फ्लेवर है वो सब पानी में आ चुका है गिलोई का। एक बार चम्मच में इसमें चला देती हूँ। अगर आप सिर्फ गिलोई वाला पानी भी दिन भर पीते हैं थोड़ा थोड़ा करके तो उसका भी आपको बहुत फ़ायदा होता है, इसलिए गिलोई आप लोग ज़रूर परचेज़ कीजिए। और यहाँ पे जितनी भी चीज़ें मैंने आपको अभी दिखाई थी वो सारी चीज़ें मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। अच्छा, अगर आपको गिलोई नहीं मिल रही है तो आप क्या करेंगे, आप किसी भी आयुर्वेदिक शॉप में जाइए, वहाँ पे आपको गिलोई की टैबलेट्स भी मिल जाएगी, गिलोई का जूस भी मिल जाएगा। तो वहाँ से आप वो परचेस कर सकते हैं। आप टैबलेट पानी के साथ खा सकते हैं। आप गिलोई का जो जूस है उसमें थोड़ा सा पानी मिला लीजिए, 1 ढक्कन जूस लीजिए, उसमें थोड़ा सा पानी मिला के उससे भी पीजिए, तो वो भी आपको बहुत फ़ायदा करेगा। एक चीज़ और भी हो सकती है, गिलोई आपको ना जूस में मिले, ना टैबलेट में मिले, ना इसका प्लांट मिले, तो गिलोई आप स्किप भी कर सकते हैं। बाकी जितनी चीज़ें मैंने आपको अभी दिखाई है बस वो सब चीज़ें डाल के आप इसे काढ़ा बना के तैयार करके वो भी आप कंज्यूम कीजिए, तो वो भी बहुत फ़ायदा करेगा।
तो यहाँ सब चीज़ें डाल के मैं अभी इसे हाई फ्लेम में कुक करते जा रही हूँ। हमें इसे आधा कर देना है, इतना हम इसे अभी पकाने वाले हैं कि ये जो पानी मैंने 1 लीटर आपको दिखाई हूँ ये आधा लीटर हो जाए। काढ़े का मतलब होता है किसी भी चीज़ को कढ़ना। किसी भी चीज़ को हम इतना काढ़ देते हैं कि वो चीज़ जो है वो उसका जितना भी फ्लेवर है सारा चीज़ पानी में उतर जाए, फिर हम उसे कंज्यूम करते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने 1 लीटर पानी ली थी और अभी हो गया है ये आधा, तो अब मैं गैस को कर देती हूँ बंद। और इस काढ़े को मैं बना के ग्लास की बॉटल में रख दूंगी या ग्लास के जार में रख दूंगी। अगर मैं इसे दिन भर इस्तेमाल करने वाली हूँ, अगर आप इसे तुरंत कंज्यूम करने वाले हैं तो इसे तुरंत आप दे दीजिए बच्चों को या बड़ों को या खुद भी। और अगर आप इसे दिन भर का बना के रख रहे हैं तो इसे कांच की बॉटल में रख दीजिए। कोई भी पुरानी आपके पास में कांच की बॉटल होगी तो उसमें आप रख दीजिए। और जो शहद है और नमक है मैं उसे लास्ट में डालूंगी, पहले नहीं डालना है। अगर आप इसे गुड़ में बना रहे हैं तो जब हमने सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड किए थे पानी में, तब आप इसमें गुड़ भी डाल दीजिए। जितना आपको टेस्ट पसंद हो उतना गुड़ आप इसमें ऐड कर दीजिए। और क्योंकि ये शहद है तो बॉइलिंग करते वक्त मैं शहद डालना नहीं चाहती थी। और यहाँ देखिए अब मैं लास्ट में इसमें शहद डाल देती हूँ और ऊपर से थोड़ा सा नमक, चुटकी भर नमक। इसमें 1 कप में हमें चुटकी भर नमक डालना है। और इसे आप कीजिए और अपने घर में सबको पिलाइए और हैंड वॉश करते रहिए हर 1-2 घंटे में। भीड़ भाड़ वाले एरिए से बचिए और अपना और अपने पूरे परिवार का खास ख्याल रखिए, क्योंकि ये वक्त जो है ये बहुत ही अजीब सा वक्त चल रहा है। थोड़ी सी चिट कर रही हूँ आज आप लोगों के साथ में। आप लोगों को हो सकता है थोड़ा अजीब लगे, लेकिन बहुत ज़्यादा अपना और अपने वालों का ख्याल रखिए और मुझे भी और मेरे फैमिली मेम्बर्स को भी दुआओं में ज़रूर याद रखिए। और इस ड्रिंक को ज़रूर बनाइए और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। सो नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।